قال الله تعالى في القرآن المجيد يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا سورة النساء کی آیت نمبر ایک قابل صد احترام حاضرین مجلس محترم مکرم سامعین اکرام ہر قسم کی تعریفات اس خالق مالک ارض و سماوات کے لیے اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام آپ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر۔ ہماری آج کی گفتگو یوں سمجھ لیجئے کہ یہ پارٹ ٹو ہے اس جمعے کا جو آج سے کم و بیش تین یا چار جمعے قبل ہم نے پڑھایا تھا اس موضوع کے اوپر کہ خواتین کے اندر جو گناہ موجود ہیں یا جو گناہ پائے جاتے ہیں، تو آج اسی کے لحاظ سے دوسری طرف بیلنس کرنا بھی ضروری ہے۔ تو بیلنس کرنے کے لیے آج کا ٹاپک ہمارا ہوگا کہ مردوں کی طرف سے جو زیادتیاں کی جاتی ہیں، وہ کام کہ جن میں مرد شریعت کی، اللہ کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احکامات کی مخالفت کرتے ہوئے اپنی طاقت کا استعمال کرتے ہیں، یا اپنی حاکمیت جو ایک اللہ رب العزت نے ان کو دی ہے، الرجال قوامون علی النساء کہہ کر اس کی کچھ حدود اور قیود ہیں، وہ ان سے تجاوز کرتے۔ سب سے پہلے دیکھیے کہ اگر ہم بات کریں کہ میاں بیوی کا جو رشتہ آپس میں طے ہوتا ہے، جڑتا ہے، تو اس کے لیے شریعت نے ایک طریقہ کار رکھا ہے اور وہ ہے نکاح کا طریقہ۔ مرد کی جانب سے نکاح کے اندر یہ بات ہو رہی ہے معاشرے میں پائے جانے والے اکثریت کی، اکثریت ایسا کرتے ہیں، اور اکثر اوقات مردوں کی جانب سے نکاح میں حق مہر کی تعیین کرنے میں ناانصافی سے کام لیا جاتا ہے۔ پہلے تو یہ کانسیپٹ کلیئر کر لیں کہ شریعت میں حق مہر کی تعیین کیا ہے۔ ہمارے ہاں ایک جملہ مشہور ہے کہ جی شرعی حق مہر مقرر کر دیا جائے، اور شرعی حق مہر مقرر کرنے کے لیے جو پیمانہ رکھا گیا ہے وہ 32 روپے اور کچھ پیسے بھی اوپر شاید کہ اس کو رکھے گئے ہیں، یعنی یوں سمجھ لیں کہ 32-33 روپے عورت کا حق مہر مقرر کیا جاتا ہے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ جی یہ شرعی حق مہر ہے، یہ قطعاً شرعی حق مہر نہیں ہے۔ کسی قرآن مجید کی آیت میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں، صحابہ کے عمل میں کہیں بھی یہ طے نہیں ہے کہ اتنا حق مہر، یہ شرعی حق مہر شریعت نے مقرر کر دیا۔ عورت کے ساتھ ایسا حق مہر متعین کرنا یہ سراسر ناانصافی ہے۔ پہلے تو یہ بات سمجھ لیجئے۔ اب دوسری بات یہ سمجھ لیجئے کہ شریعت نے حق مہر کا پیمانہ کیا رکھا ہے۔ تو شریعت نے حق مہر کا پیمانہ قطعاً کوئی مقرر نہیں کیا، نہ کم سے کم اور نہ زیادہ سے زیادہ۔ کم سے کم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک لوہے کی انگوٹھی کو بھی حق مہر متعین کیا ہے۔ قرآن مجید کی چند صورتیں کسی کو یاد کروا دینا بھی حق مہر متعین کیا جا سکتا ہے، اور قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ تم نے ان کو ایک خزانہ، قنطار خزانہ بھی دیا ہوا ہونا حق مہر میں، تو تنگ کر کے یا ان کو طلاق دینے کے وقت تم ان سے واپس نہیں لے سکتے۔ یعنی پتہ یہ چلا کہ ایک خزانہ بھی عورت کو حق مہر دیا جا سکتا ہے۔
अब दोनों तरफ हमें क्या पता चल गया कि हक मेहर की ज्यादा से ज्यादा तायीन भी शरीयत ने नहीं की और कम से कम की तायीन भी शरीयत ने नहीं मुकर्रर की। फिर पैमाना क्या होगा? पैमाना यह होना चाहिए कि यह हक महर लड़के की और उसके खानदान की, यह मेरे जुमले पे जरा गौर से आपने तवज्जो करनी, लड़के की और उसके खानदान की माली हैसियत के मुताबिक हक महर जो है वो मुकर्रर करना चाहिए। हमारे यहां इसमें भी डंडी मारी जाती है, ये सिर्फ लड़के की आमदन के मुताबिक नहीं होता। आपने देखा होगा बहुत से, जब हुकूमत कोई पॉलिसी निकालती है, मसलन पिछले दिनों नवाज शरीफ की हुकूमत में एक पॉलिसी निकाली गई कि इतनी आमदन से कम अफराद वाले वो टैक्सी जो है हुकूमत ने उनको फैसिलिटेट किया कि वो कर्जे पर टैक्सी ले सकते हैं, ठीक है, किया ना। मैंने बजाते खुद देखा कई अमीर लोगों के बच्चों ने वो टैक्सियां ली। किस बुनियाद पर? धोखा दिया हुकूमत को, हकूमत को धोखा दिया, खुद को धोखा दिया। क्यों? इसलिए कि अगरचे वो एक अमीर तरीन बाप के बेटे हैं लेकिन बेटा होने की हैसियत से उनके पास जाती तौर पे कोई चीज उनके नाम नहीं है, कोई चीज उनके नाम नहीं थी, तो ना वो कोई जॉब करते थे ना उनके अकाउंट में कोई पैसे थे, तो हकूमत को यही शो कराया कि ये गरीब बंदा है। एक 22 साल का नौजवान अगर लखपति करोड़पति बाप का बेटा है तो बताएं क्या वो गरीब है? वो गरीब नहीं है, वो अपने बाप के पैसे का मालिक है और तमाम तर सहूलियात उसे मुयस्सर हैं। लेकिन धोखा देकर कि इसकी आमदन नहीं है, इसके नाम कोई चीज नहीं है, लिहाजा लोगों ने, अमीर लोगों ने अपने आप को धोखा दिया, दरअसल हुकूमत को नहीं, फ्रॉड के जरिए से अपने बच्चों को वो टैक्सियां जो है वो दी और वो अपने जाती इस्तेमाल के अंदर वो उसको जो है वो इस्तेमाल करते रहे। ये वो फ्रॉड है जो हम करते हैं और फिर हम शिकवा करते हैं कि अल्लाह ने हमारे ऊपर जालिम हुक्मरान क्यों मुसल्लत की। तो यहां भी ये फार्मूला ज़हन नशीन रख ले, कोई ये ना कहे कि मेरा बच्चा जो है उसकी तो तनख्वाह 40,000 है, 50,000 है या इसके नाम कोई प्रॉपर्टी नहीं, नहीं, और देखो उसका खानदानी जाहो जलाल क्या है। बहुत से अमीर लोगों के बच्चे कुछ भी नहीं करते तो उनकी शादियां हो जाती हैं, बताएं हो जाती हैं कि नहीं हो जाती? क्यों हो जाती हैं? अमीर घर, क्योंकि पता है भाई एक खानदानी स्टेटस है, एक खानदानी जाहो जलाल है, पीछे से खानदानी मालो दौलत है। और अगर कोई माड़े खानदान का हो तो उसकी अगर आमदन नहीं है तो बताएं उसका रिश्ता कहीं होता है ऐसे अमीर फैमिली में? नहीं होता ना। तो ये हकायक हैं जिन्हें बारीकी से हमें जज करना चाहिए। हम जानते बूझते इनमें धोखा देते हैं अपने आप को भी और अपने मुआशरे को भी। तो इसलिए मेरा ये जुमला ज़हन नशीन रख लीजिए जिसकी मैंने वजाहत कर दी कि हक महर मुतय्यन करते वक्त ज्यादती ना करें। हक महर मुतय्यन करते वक्त बच्चे की और उसके खानदान की माली हैसियत को मद्देनजर रखते हुए बेटी का हक महर खुद मुकर्रर कर लिया करें, क्योंकि बेटी वालों में या बेटी के बाप में उस वक्त इतना हौसला नहीं होता कि वो आपसे मुतालबा करें। और मुतालबा करना वैसे भी उस वक्त गैर अखलाकी लगता है, एक ऐसा नाजुक रिश्ता कायम होने जा रहा होता है कि वहां पर वो ये डिमांड तो नहीं कर सकते कि जी आप इतने अमीर हैं और शादी पे आपने 50 लाख लगा दिया और 2-3 लाख हक महर देते हुए आपकी जान निकलती। तो ये वो हकायक हैं कि हम अपनी ख्वाहिश की खातिर शादी पर करोड़ों लगा सकते हैं लेकिन शरीयत की पाबंदी करने के लिए हमारा दिल जो है वो तंग हो जाता है। दूसरी बात, बच्चों की पैदाइश के मामले में हमारे मुआशरे के अंदर आज भी ये घुटन दिल के अंदर पाई जाती है कि हम बेटियों की पैदाइश के ऊपर अफसुर्दा होते हैं, और ना सिर्फ अफसुर्दा होते हैं बल्कि उसका जिम्मेदार मां को ठहराते हैं। यानी बेटी की पैदाइश का जिम्मेदार हम किसको ठहराते हैं कि इसकी मां की गलती है, इसकी मां की वजह से ये बेटियां पैदा हुई हैं, और फिर इस बात को आड़ बना के अगरचे हम उस जाहिलियत से तो निकल चुके कि हम बेटी को जिंदा दरगोर नहीं करते मगर उसकी मां को हम जीने जोगा नहीं छोड़ते। ये बात एक हकीकत है। 1, 2, 3 तक शायद कुछ एक को भी बर्दाश्त नहीं करते, कुछ 2 को बर्दाश्त करते, कुछ 3 और 3 से ऊपर तो खाल खाल को ही जाता होगा।
कि हम लोग फिर ये समझते हैं कि ये इसकी माँ का कसूर है, फिर इस बुनियाद पर हम उसको टॉर्चर करते हैं, हम उसको ताने देते हैं, हम उसको मर्द को जो अल्लाह ने तलाक का हक दिया है, इसको बल्कि तीसरा पॉइंट समझ लीजिए ज्यादतियों में कि मर्द को जो अल्लाह ने तलाक का हक दिया है ये इसको औरत को दबाने और धमकाने के लिए इस्तेमाल करता है। हमारे पास लोग मसाइल पूछने के लिए आते हैं, बेशुमार मसले ऐसे हैं, मर्द क्या कहता है, अगर तूने फला काम किया तो तुझे तलाक, अगर तूने मेरी फला बात ना मानी तो तुझे तलाक। यानी कि हम तलाक का जो हक शरीयत ने हमें दिया है वो इसलिए नहीं दिया कि हम औरत के ऊपर जुल्म और ज्यादती के लिए इसको इस्तेमाल करें, वो तो एक बहुत ही नागुजीर हालात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक निकलने का रास्ता रखा है कि जिंदगियां खराब ना हो तो चलो एक निकलने का रास्ता जो है वो हम इख्तियार कर लें। लेकिन हम लोग बात बात पे ऐसे ना किया तो तलाक, वैसे ना किया तो तलाक, अगली दफा बेटी हुई तो तुझे तलाक, क्या ऐसे वाकयात नहीं आए, ऐसे दिलखराश वाकयात कि बेटी पैदा हुई मां हॉस्पिटल में छोड़ के चली गई, क्यों कि अगर इसको अब मैं घर लेके गई तो वो मुझे गोया जान से ही मार देंगे कि तीसरी दफा भी तू बेटी लेकर आ गई। तो ऐसे ऐसे दिलखराश वाकयात इस मुस्लिम मुआशरे के अंदर जिसे हम वतन अजीज पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहते हैं हम देखने में देखने को मिलते हैं। बात आई है तो चल निकली है तो एक बात और इसलाह कर लीजिए, नंबर चार पॉइंट इसको नोट कर लीजिए। लेकिन ये ज्यादती जो मैं अब बयान करने लगा हूं ये बहरहाल दोनों तरफ से होती है, मर्द की तरफ से भी होती है और लड़की वालों की तरफ से भी होती है। मुझे एक वकील साहब ने बताया, पता नहीं ये बात सच है या नहीं, बहरहाल उनका ये तजजिया था, वो कहते हैं कि हमारी कचहरियों में दो तरह के केस हैं बस, अगर ये दो तरह के केस खत्म हो जाएं तो हमारी कचहरियों से पाकिस्तान की या फैसलाबाद की कचहरियों में केस कोई ना रहे। नंबर एक, उन्होंने कहा कि 80% केस जो हैं वो निकाह और तलाक के हैं, 80% केस किसके हैं, निकाह के, यानी भाग के शादियां करने वाले जिसे हम अदालती निकाह कहते हैं, या खुला और तलाक के मसाइल के ऊपर केस है। क्यों, क्योंकि तलाक के बाद या खुला के बाद एक दूसरे के ऊपर झूठे केस करना ये हमारा आम वतीरा बन गया, झूठे इल्जामात लगाना, झूठे केस करना, एक दूसरे की इज्जतों को उछालना, एक दूसरे की इज्जतों को नीलाम करना, ये गोया के हमारा वतीरा बन गया है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें एक जायज रास्ता दिया था उसका हमने नाजायज इस्तेमाल किया। वैसे तो हमें अरबों की ये बात बड़ी अच्छी लगती है, हैं बड़ी हम डंके की चोट कहते हैं कि अरब दो दो तीन तीन चार चार शादियां करते हैं अरबी। मेरे भाइयों, अगर अरबी तीन तीन चार चार शादियां करते हैं ना तो वहां पर मुतलका के साथ शादी की जाती है, बेवा के साथ शादी की जाती है, वहां हमारी तरह उसको मुआशरे का बोझ नहीं बना दिया जाता, वहां उसको बद चलन और बद किरदार के इल्जामात लगा के घर में नहीं बिठा दिया जाता। हमारे अदालतों के अंदर दूसरी किस्म के केस जो हैं वो लड़ाई और झगड़े के हैं। वो कहते हैं ये दो केस खत्म हो जाएं, लड़ाई झगड़ा और ये निकाह और तलाक के मामला, तो पाकिस्तान के अदालतों से झगड़े खत्म। और अफसोस की बात ये है कि इनमें 100% झूठ होता है, एक दूसरे को बदनाम करने के लिए, एक दूसरे से ज्यादा माल हथियाने के लिए। मर्द की तरफ से क्या ये ज्यादती नहीं है कि शरीयत ने हक रखा है कि ये औलाद उसकी कफालत करना उसकी जिम्मेदारी है, चाहे वो अपनी बीवी को तलाक भी दे दे। मसला समझ लीजिए अच्छी तरह, बीवी को तलाक दे दी मर्द ने, औलाद मर्द के साथ मंसूब होती है, औलाद का नानो नफका औलाद की तरबियत मर्द के जिम्मे है। आप बताएं कोई बाप तलाक देने के बाद जो हमारे मुआशरे में हुई है क्या ये रिस्पॉन्सिबिलिटी कबूल करता है, नहीं, बल्कि करोड़ों का मालिक अदालत में खड़ा होकर कह रहा है मैं तो गरीब आदमी, मेरी तो तनख्वाही 30,000 है, मेरा तो सारा कुछ मेरे बाप का मेरे भाई का है, 2,000 रुपया खर्चा अपने बच्चे का, अपने बेटे अपनी बेटी का खर्चा 2,000 रुपया,
5000 रुपया वो काला रास्ता लगाते हैं, बताते हैं 5000 से ज्यादा खर्चा मैंने नहीं देखा किसी को कि वो अपने बच्चे को जो है वो देता हो, और 5000 में गुजारा होता है। अगर वो इसके घर में होता तो 50000 रुपया उसके ऊपर खर्च करता, लेकिन चूंकि वो इसके पास नहीं है लिहाजा अब ये 2000 और 5000 रुपया देने का सिर्फ रवादार है, इससे ज्यादा ये पैसे नहीं दे सकता। ये जुल्म है, ये जुल्म है। अपने बच्चे की परवरिश करना तुम्हारी जिम्मेदारी है, तुम्हें कयामत वाले दिन इसके बारे में जवाब देना होगा। ये हमारे मर्द हजरात की तरफ से वो ज्यादती है जो मुआशरे के ऊपर रवा रखी जाती है। बहुत से सवालात हमें जिम्मन, हमें ये मुआशरे की बातें आप लोगों से ही पता चलती है, और एक एक घर में तो नहीं हम जाते ना, ये मुआशरे की बातें लोग हमसे सवाल करते हैं, लोग हमें बताते हैं, लोग अपने मसाइल लेकर आते हैं, तो हमें पता चलता है कि मुआशरे के अंदर ये कुछ हो रहा है। बहुत से मामलात इस तरह के सामने आए हैं मर्दों की जानिब से कि मर्द अपनी ताकत का इस्तेमाल करते हुए अपनी खवातीन से गुनाह करवाने के लिए उनको आमादा करते हैं। वो गुनाह की कई नौइयत का हो सकता है। मिसाल के तौर पे बस औकात खवातीन ये सवाल पूछती हैं कि हमारा शोहर डिमांड करता है कि हम खूबसूरती इख्तियार करने के लिए आईब्रोज जो है इनकी तराश खराश करवा लें, क्या शोहर की खुशी की खातिर खिलाफ शरीयत काम किया जा सकता है? शोहर डिमांड करता है कि अपने बालों की कटिंग जो है वो फैशनेबल तरीके से मर्दों की तरह की जाए। शोहर डिमांड करता है कि मेरे दोस्तों ने डिनर रखा है, तुम भी मेरे दोस्तों के साथ फैमिली डिनर के अंदर तुम भी शामिल हो, वो भी अपनी बीवियों को लेके आते हैं, मुझे भी जरूरत है कि मैं भी अपनी बीवी को लेके जाऊं। खवातीन बेचारी मजबूर पूछती हैं कि बताइए क्या मर्द की खातिर हम ये कर सकते हैं? और बड़ी मर्दानगी जब ये दिखाता है और इसको किसी बात में गुस्सा आता है तो ये अपनी बीवी से कतार रहमी भी करवाता है। जी हां, बहुत से मर्द अपनी बीवी के ऊपर ये पाबंदी आयद करते हैं कि अगर तुमने मेरे घर में रहना है तो अपने भाइयों से कतार ताल्लुकी कर दो, अपने मां बाप के पास आज के बाद तुमने नहीं जाना, अपनी फलां बहन से तुम कतार ताल्लुकी कर दो। याद रख लीजिए, जो अल्लाह के रिश्तों बनाए हुए खूनी रिश्तों को तोड़ता है कयामत वाले दिन अल्लाह अपने साथ उसका ताल्लुक तोड़ देगा। जो कतार रहमी करता है अल्लाह उसे काट देगा। अपनी बीवियों से अपनी हाकमियत जताते हुए गुनाह ना करवाएं, अपनी बीवियों को अपना अपना हक के हाकमियत इस्तेमाल करते हुए मत मजबूर करें कि वो बेचारी घर को बचाने के लिए आपकी बात मानकर गुनाह के ऊपर आमादा हो जाए। क्योंकि शादी के बाद औरत के लिए सबसे कीमती मता उसका घर होता है, उसने घर बचाना होता है। घर बचाने के लिए वो भाइयों को छोड़ सकती है, घर बचाने के लिए वो मां बाप को छोड़ देती है, घर बचाने के लिए वो बहनों को छोड़ सकती है, वो खामन की खातिर छोड़ सकती है, लेकिन तुम इसका नाजायज फायदा कतन ना उठा। आगे चलिए, यही बात काफी नहीं है बल्कि वो ज्यादती जो मुआशरे के अंदर मर्दों की जानिब से बाप होने की हैसियत से भी की जाती है और भाई होने की हैसियत से भी की जाती है, और वो है औरत को विरासत से महरूम रखने का जुल्म। बाप अपनी जिंदगी में ऐसे इकदामात करके जाता है कि उसके मरने के बाद बेटियों को जायदाद में हिस्सा ना मिले। बाप बच्चों को यह सिखा जाता है, बेटियों को वसीयत कर देते हैं बाद कि देखो हमने तुम्हारी शादी पे खुल के खर्चा कर दिया, तुम्हारी तालीम और तरबियत पे खर्चा कर दिया, मेरे मरने के बाद भाइयों की ये सारा कुछ है, तुमने इनसे डिमांड नहीं करनी। और जो बड़े सियाने होते हैं वो प्रॉपर्टी नाम ही अपने बच्चों के बेटों के करवा जाते हैं कि कल को बहनें जो है वो हिस्सा ना मांगे। और अगर कोई बेचारा बाप ये ऐसा बच जाए जो अपने ही नाम सारी जायदाद रख के चला जाए तो भाई जो है वो ये जुल्म रवा रखते हैं, वो कहते हैं कि हमें मिल लो या जायदाद को मिल लो, अगर जायदाद लेनी है तो भाई तुम्हें छोड़ने पड़ेंगे। आप सर्वे करके देख लीजिए, मैं परसेंटेज तो बयान नहीं करता, लेकिन हम इस माल में जो औरतों को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हक रख दिया है, हम इसमें डंडी मारने में, इसमें गसब करने में हम कोई नरमी जो है वो नहीं रखते, पूरे जोर के साथ और पूरी ताकत के साथ हम इस माल को हड़प कर जाते हैं। यही काफी नहीं है बल्कि इससे भी ऊपर हम तो उस शोह का शिकार हैं, वमय्यो का शोह नफसी ही, जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शोह ऐसी बीमारी है, ये लालच से ऊपर का तबका है।
ये लालच से एक स्टेप ऊपर ले जाता है, और वो क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शुह ऐसी बीमारी है जिसने तुमसे पहले कौमों की कौमों को हलाक कर दिया, यानी पूरी पूरी कौम बर्बाद हो गई और पूरी पूरी कौम हलाक हो गई। और वो क्या है? शुह ये है कि अपना माल तो इंसान अपना ही रखेगा, जाहिर है, लेकिन उसकी नजर दूसरे के माल के ऊपर होती है कि उसका माल भी मैं किसी तरह हड़प कर लूं। हम मर्दों की अपना माल तो बचाने की ख्वाहिश होती है, लेकिन हम मर्दों की अपने बीवियों के माल पे भी नजर होती है, इसके माल से भी किसी तरह मुझे मिल जाए, इसके मां बाप की जायदाद जो इसको हिस्से में मिलनी है पहले हिसाब लगा के रखा होता है, इसको मिलनी है उसमें से मैंने इस तरीके से हिस्से लेना है। वो बेचारी मासूम हुई होती है, मजबूर भी होती है, तो वो मर्दों को देने के लिए मजबूर हो जाती। कितने ऐसे मर्द हैं जो अपनी बीवियों का माल अपने कारोबारी हालात की तंगी की वजह से या अपने मसाइल की वजह से उनसे लेते हैं और फिर वापस नहीं करते, कहकर यही लेते हैं कि वापस कर देंगे, लेकिन वो हक समझते हैं कि ये हमारे पास रहती है, हमारा ही नहीं। ये सोच बदल लो। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन की बीवी, मर्द का माल मर्द का, बीवी का माल बीवी का, ये मत समझो कि बीवी का माल पे तुम्हें पूरा हक हासिल है, जैसे मर्जी खर्च करो और जैसे मर्जी हड़प कर लो, नहीं, ऐसा नहीं। तुम्हारी जिम्मेदारी है उसकी कफालत करना, उसकी कोई जिम्मेदारी नहीं है तुम्हारी कफालत करना। हां, अखलाकी तौर पर एक जो मियां बीवी का ताल्लुक होता है वो तुम्हारी सपोर्ट करे, वो तुम्हारे साथ तआवुन करे, ये उसका अच्छापन है और ऐसा उसको करना चाहिए। मगर तुम नजर रखो उसके माल पे लालची नजर, हिर्स और तमा की नजर, और सब कुछ होते हुए नजर रखना, इससे बड़ा जुल्म और क्या होगा। बीवी हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, क्या कहा, मसला क्या पूछा? पूछा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा शोहर गरीब है। अंदाजा लगाइए ईमानदारी का और इंसाफ का आलम उस मुआशरे में क्या होगा। कहा मेरा शोहर गरीब है, क्या मैं, बुखारी की रवायत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ रही है, क्या मैं अपने शोहर को सदका दे सकती हूं, क्या मैं अपने शोहर को सदका दे सकती हूं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हां, सदका तुम अपने शोहर को दे सकती हो। क्यों? इसलिए कि सदका दिया जा सकता है शोहर को, यानी जकात दी जा सकती है बीवी की जानिब से शोहर को। क्यों? इसलिए कि बीवी की जिम्मेदारी नहीं है शोहर की कफालत करना, शोहर बीवी को जकात नहीं दे सकता। क्यों? क्योंकि शोहर की जिम्मेदारी है बीवी की कफालत करना, वो अपने असली माल से कफालत करे। चुनाचे ऐसे ही हुआ, वो बीवी अपने शोहर को सदका दे रही है। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला ने एक मर्तबा नहीं कहा, वो तुम मुझे सदका देती हो, तुम्हारा सारा माल पड़ा हुआ है, मुझे दो, इधर दो मुझे, मैं कारोबार करूं, मैं कमाऊं, कहा नहीं कहा। ऐसा पाकीजा वो मुआशरा था, जो जिसका हक है, जो जिसके पास है वो उसी का है, किसी दूसरे के माल के ऊपर नाजायज नजर, किसी दूसरे के माल के ऊपर लालच भरी नजर जो है वो उस मुआशरे के अंदर हमें नजर नहीं आती। फिर आप देखिए आगे चलिए, एक और पहलू से भी बात को समझ लीजिए। जब एक एक लड़की आपकी बीवी बन के आपके पास आती है, तो कुरान कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा व अहलीकुम, ए ईमान वालो, अपने आप को तो तुमने आग से बचाना ही है, अपने आप को तो तुमने आग से बचाना ही है, अपने बीवी बच्चों को भी आग से बचाओ। यहां सिर्फ ये नहीं कहा कि अपनी औलाद को आग से बचाओ, क्या कहा, अपनी बीवी को आग से बचाओ। आप मुझे बताइए, मैं और आप, हम सारे ही इस मुआशरे का हिस्सा हैं, हम में से कितने लोग हैं जिन्होंने शादी के बाद अपनी बीवी की दीनी तरबियत का इंतजाम किया हो, उसे नमाज का सही तरीका सिखाया हो, उसे सुन्नत का सही तरीका सिखाया हो, उसे सही तहारत के मसाइल सिखाए हो,
उसे मस्जिद में अपने साथ जुमा की नमाज के लिए लाने का अहतमाम किया हो, फजर की नमाज के लिए उसे उठाया हो, उसकी नमाजों का ख्याल रखा हो कि ये नमाजें पढ़ती है या नहीं पढ़ती, मुकम्मल पढ़ती है या नहीं पढ़ती, उसका कुरान सुना हो कि ये अब मेरी बीवी बन गई है, पीछे से जैसा तैसा भी इसने कुरान पढ़ा पढ़ा अब मेरी बीवी बन गई है, उसका उसको कहा हो कि बताओ मुझे कुरान सुनाओ, तुम्हें कुरान सही पढ़ना आता है कि नहीं आता, बताओ। अगर मैं और आप हम अपने गिरेबानों में झांकें तो हमें अंदाजा होगा ये काम तो हमने किया ही नहीं, हमें तो ये नहीं पता कि हमारी बीवी को कुरान सही पढ़ना आता है कि नहीं आता, हमें तो ये नहीं पता कि हमारी बीवी नमाजी भी है या कि नहीं है, हम तो सुबह घर से चले जाते हैं वो बेचारी घर के कामों में पता नहीं जोहर पढ़ती है, असर पढ़ती है, मगरिब पढ़ती है, नहीं पढ़ती, कोई पता नहीं हम। तो अल्लाह तो कह रहे हैं अहलीकुम, ए ईमान वालों अपने घर वालों की जिम्मेदारी है तुम्हारी कि उनकी तरबियत करना, उनको दीन सिखाना, उनको फैसिलिटेट करना, दीन के लिए दीन का पूरा नॉलेज उन तक कन्वे करना, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है, तुमसे सिर्फ तुम्हारी औलाद के बारे में नहीं बल्कि तुम्हारे अहल के बारे में, और अहल में तुम्हारी बीवी भी शामिल है, उसके बारे में तुमसे सवाल किया जाएगा। इस बार इस तरफ तवज्जा करें कि अपनी अजवाज को ये आपकी तरफ से नाअहली है, ये आपकी तरफ से सुस्ती शुमार की जाएगी कि अगर आप अपनी जोजा के दीनी मामलात का ख्याल नहीं करते। इससे आगे चलिए, हम लोग नरमी के अंदर, देखिए नरम होना, नरम दिल होना, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत को बेहद पसंदीदा अमल है। कयामत वाले दिन अल्लाह के करीब जो लोग होंगे ना, अल्लाह के करीब जो लोग होंगे और अक्सरियत में जो लोग जन्नत में जाने वाले होंगे, ये वो लोग होंगे जो नरम दिल होते हैं, जिनको जिनको तरस जल्दी आ जाता है, जिनको रहम जल्दी आ जाता है। और जहन्नुम में अक्सर लोग कौन से होंगे? सख्त दिल, संग दिल किस्म के लोग, जिनको जिनका दिल नरम नहीं होता, जिनको तरस नहीं आता, जिनको रहम नहीं आता, जिनको जिनको प्यार करने को जिनका दिल नहीं करता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बच्चे को हजरत हसन हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु आपके पास खेलते थे, आपने बोसा दिया, एक बद्दू पड़ा खड़ा देख रहा था, उसने कहा आप अपने बच्चों को ऐसे प्यार करते हैं? उसने कहा मैंने कभी आज तक अपने बच्चों को बोसा नहीं दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर अल्लाह ने तेरे दिल से रहम निकाल लिया है तो अब हम क्या कर सकते हैं। बच्चों से प्यार करना नरम दिली की बात, लेकिन दीन के मामले के अंदर नरम दिली इख्तियार करते हुए ये कहना कि मैं नरम दिल हूं, मैं दरगुजर करने वाला हूं, फलिहाजा दीन के मामले में कॉम्प्रोमाइज कर लेना, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका नहीं था। हम लोग लाड प्यार के अंदर और नरमी के अंदर अपनी बीवियों को भी और अपने बच्चों को भी बहुत से ऐसे काम करवाते हैं जो खिलाफ शरीयत है। बीवी पर्दा नहीं करती, हम कहते हैं क्या सख्ती करनी, मेरी मिजाज में सख्ती नहीं है, मेरी तबीयत में सख्ती नहीं है। मैं कहता हूं हमारे घर में जमहूरियत है, जो जो चाहिए चाहे मर्जी करता फिरे, हमने कभी किसी को नहीं रोका, ये इस्लामी सोच नहीं है, ये इस्लामी तर्ज अमल नहीं है, ये कुरान का तर्ज अमल नहीं है। बीवी फजूल खर्ची करे हम उसको खुला पैसा देते, बच्चे फजूल खर्ची करें हम उसे खुला पैसा दे रहे, बीवी शादी ब्याह के तकरीबात के ऊपर बेजा फैशन करे हम मजबूरी जाहिर करके दे रहे हैं, नहीं, इस रविश को बदलना होगा। हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही, हमें हाकिम बनाया है तो हमसे इस हाकिमियत के बारे में सवाल भी तो किया जाएगा ना, हमसे पूछा भी तो जाएगा ना कि भाई तुम्हें हाकिम बनाया था, तुमने क्या तालीम और तरबियत का इंतजाम किया, तुमने क्या सिखाया, तुमने कैसे इसको कंट्रोल किया। तो इन मामलात के अंदर, घरेलू मामलात के अंदर मर्द की तरफ से ये सुस्ती और ये काहली देखने को मिलती है कि वो बेजा खर्च करता है। आगे चलिए, खैर ये बात जो अब मैं बयान करने लगा हूं इसके लिए बहरहाल एक तजुर्बा चाहिए, और शुरू में इब्तिदा में वो तजुर्बा ना होने की वजह से मर्द हजरात जो है वो इसमें गलती का शिकार हो जाते हैं,
माँ बाप को चाहिए कि वो इस ज़िमन में तालीम और तरबियत का इंतज़ाम करें, और वो है शादी के बाद मर्दों की जानिब से दो फैमिली सिस्टम के अंदर नाइंसाफी करना, या बहुत ज़्यादा माँ बाप की तरफ झुकते हुए बीवी पर जुल्म करना, या बहुत ज़्यादा बीवी की तरफ झुकते हुए माँ बाप पर जुल्म करना, ये अक्सर मर्दों से गलती हो जाती है। ना तजर्बा कारी की वजह से बिलखसूस नए शादीशुदा जोड़ों से यह गलती बहुत ज्यादा होती है कि शुरू शुरू में बीवी की मोहब्बत कईयों पर इतनी गालब आ जाती है कि वो उस मोहब्बत में मां के ऊपर जुल्म, बाप के ऊपर जुल्म और मां बाप से लड़ाइयां, या दूसरी तरफ मां बाप की मोहब्बत इतनी गालब होती है और इतना कैप्चर करके वो रखते हैं कि बीवी बेचारी के ऊपर वो जुल्म रवा रखते हैं, हत्ता के बसा औकात मां बाप की वजह से बीवी को छोड़ देना पड़ता है। मां बाप को तो छोड़ा नहीं जा सकता, लेकिन बसा औकात मां बाप को भी घर से निकाल दिया जाता है। इसके लिए बहरहाल एक बहुत स्ट्रॉन्ग ट्रेनिंग बाप से हासिल करने की जरूरत है। इस पर बाप को चाहिए कि वो अपने नए शादीशुदा जोड़े की तरबियत करे और उसको बैलेंस करना सिखाए कि सोसाइटी में रहते हुए अपने फैमिली मैटर्स को बैलेंस कैसे करना है। मर्द के अंदर एक अना पाई जाती, एक ज्यादती जो मैं अब जिक्र करने लगता हूं। मर्द के अंदर क्योंकि अल्लाह ने ताकत दी है ना, देखिए सरबराह दिया है, जिस्मानी तौर पे कुव्वत है, तलाक कहा किसके पास है, कमा कर ये लाता है, खर्च ये करता है, एक पावर है इसके पास, इसमें कोई ऐसी दो राय नहीं है। तो इस पावर की वजह से मेंटली तौर पर मर्द के अंदर एक अना होती है, वो ये चाहता है कि मेरी बात को प्रेफरेंस दी जाए, मेरी बात मानी जाए, मेरी बात ऊपर हो। ठीक है भाई, आपकी बात ऊपर है, लेकिन जहां शरीयत ने आपकी बात को एक लेवल तक रखा है, वहां आप अपनी बात को उस लेवल से ऊपर नहीं लेके जा सकते। और वो क्या है, अपनी बेटियों की शादी अपनी अना, अपने मफाद और अपनी जिद की वजह से उनकी रजामंदी के बगैर करना, ये मुआशरे में मर्दों की जानिब से एक बहुत बड़ा जुल्म रवा रखा जाता है। शरीयत ने, वक्त नहीं है, मैं एक बात से इसको क्लियर कर देता हूं, शरीयत ने ना बाप को यह हक दिया है कि वो सिर्फ इस वजह से कि मैंने अपने भाई के घर करनी है, मैंने अपने दोस्त के घर करनी है, मैंने फलां मालदार के साथ करनी है, मैंने फलां बरादरी में करनी है, सिर्फ अपनी अना की खातिर अपनी बच्ची की शादी अनबैलेंस या बगैर किसी कुछ और देखे हुए वो अपनी बेटी की शादी कर दे, मर्द की तरफ से ये ज्यादती है। इसमें दोनों की रजामंदी, वली की ला निकाह इल्ला बि वलीजिन, वली की इजाजत भी जरूरी होगी और बेटी की रजामंदी भी जरूरी होगी। इन दोनों के मिल जाने से ही शरीयत कहती है कि सही रिश्ता जो है वो करार पाएगा, सही रिश्ता जो है वो तय पाएगा। इसलिए इस जिमन में इस बात को समझ लीजिए कि आपने ये जुल्म जो है ये अपने बच्चों के ऊपर नहीं रवा रखना है, ये जुल्म और ज्यादती जो है ये अपने बच्चों के ऊपर नहीं करनी है। ऐसी बहुत सी बुराइयां, ये चंद एक बातें जो मुझे याद रह गईं या जो मेरे साथ डिस्कस हुई वो मैंने आपके सामने जिक्र की हैं। लेकिन अगर हम अपने गिरेबानों में झांकें तो बहसियत मर्द हम ऐसी बहुत सी खराबियां, ऐसी बहुत सी गुनाह, ऐसी बहुत सी ज्यादतियां जो हम अपने मुआशरे में ख्वातीन के ऊपर कर जाते हैं, बच्चियों के ऊपर कर जाते हैं, बेटियों के ऊपर कर जाते हैं, इनसे हमें बाज आ जाना चाहिए। हमें अपनी अना, अपने जिद और अपने मफाद को पसे पुश डालना होगा। क्या आप देखते नहीं हैं इसी मुआशरे के अंदर, ये पंजाब के अंदर तो इतना नहीं है, जायदादों को बचाने के लिए, ये तो फिर भी मैंने कहा चलो बगैर रजामंदी के है, जायदादों को बचाने के लिए सारी जिंदगी बच्चियों की शादी की ही नहीं जाती। या कुरान से शादी करने का एक रवाज आपने सुना होगा, मैंने इस पर जुमा पढ़ाया था कि पाकिस्तान के तकरीबन 10 या 12 तरह के निकाह हैं जो किए जाते हैं, कुछ जो शरीयत ने बताए हैं और कुछ जो हमने खुद से बना लिए हैं, वो पूरा जुमा मेरा मौजूद है इस पर। तो ये कुरान से शादी क्यों करते हैं मर्द,
क्यों करते हैं? इसलिए कि वो जो जायदाद के एक मुरब्बे हैं ना, वो अगर इसकी शादी कहीं और करेंगे कल को वो विरासत बन जाएगी, वो विरासत से वो मुतालबा करेगा, लिहाजा कुरान से शादी करके इसको इसके घर में जो है वो बैठाए रखो। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है अल्लाह मुझे और आपको जो कहा और जो सुना समझने की और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाकिर दावान अलहमदिल्ला रबीआलमीन।